चेरी, आज तो मजा आ जाएगा। अली यहाँ नहीं है, सब मेरी है। रिजबन चल रही है, ये चेरी नहीं है तो जलता हुआ बॉम्ब है। पनी पनी कहाँ है? हो टूटी, तुमने लाल मिर्च खा ली? जल्दी यहाँ आओ, ये दही खाओ वरना तुम कोयला बन जाओगे। ओफ, सुकून मिला, लेकिन मेरी जबान तो अभी भी आग का दरिया बनी हुई है। अली भाई और दही लाइए तब। टूटी, हर लाल चेरी नहीं होती। अगली बार कुछ भी खाने से पहले मुझसे जरूर पूछ लिया करो।